दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर से मुझे कमेंट करके पूछा कि भाई साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करें लाइक यू, एंड उसी बात पर ध्यान देते हुए आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें 13+ कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट देने वाला हूं, जिनका यूज करके आप अपनी वीडियो को एंगेजिंग बना सकते हो। एंड और एक बात, जो मैं आज आपको साउंड इफेक्ट देने वाला हूं उनका यूज बड़े बड़े क्रिएटर्स करते हैं, जैसे लाइक एलग्रो, स्टेप ग्रो एंड डिकोटिंग वाईटी। अब आप भी इनका यूज कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इनकी आवाज सुना देता हूँ कि यह साउंड कैसे करते हैं। साउंड सुनने के बाद अब आपको करने का है, इन सभी का 13+ साउंड इफेक्ट का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, और अब आप वहां पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस खुल जाएगा। आप इनको सुनकर डाउनलोड कर सकते हो। तो यार वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।